कैसा मेकअप किया जरा दिखाओ, फेस दिखाओ जरा, फेस दिखाओ, फेस तो दिखाओ। हेयर स्टाइल भी बना देना था, उसका हेयर स्टाइल भी बिगड़ा हुआ है। मुझे नहीं बनाना आता ये ऊपर ये रात का व्यू है, देखिए हमारी छत पे रात का सर्दियों में। तो जी आज मैंने सोचा मैंने आपसे कुछ और शेयर नहीं किया तो एक चीज़ शेयर करती हूँ। ये बच्चों के लिए ना बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये तो हनी है, आपको नज़र आ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं मेरे सब बहन भाई ठीक होंगे। तो जी हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। बोला ये मेरा काका गोदी से उतर गया, पहले गोदी में था अब गोदी से उतर गया। तो जी वेलकम टू न्यू व्लॉग एंड वेलकम टू लाइफ विद डॉटर्स, क्योंकि ये है मेरे बेटियों का चैनल। तो आज जो है वो मैं मगरिब के टाइम पे शूट कर रही हूँ और मैंने सुबह से लगाई हुई थी मशीन। ये देखिए जी, मैंने अपने ही कमरे को ना लॉन्ड्री खाना बनाया हुआ है। कपड़े मैंने फैलाए हुए हैं नीचे, वो ऊपर से मुझे भी कपड़े भी लेने जाना है। और ये दोनों एक दूसरे का मेकअप कर रही हैं। ओहो क्या किया है, दिखाओ अपनी आईज। वो क्या बात है, ग्लिटर वाली पेंसिल के साथ उसकी आईज पे मस्कारा लगा, ओ क्या लगा दिया, आई शेड लगा दिया, आई शेड लगा दिया हैं। आप चिक्स पे लगाने लगी हो? वो अपनी मस्तियों में लगी हुई है, ये अपनी मस्तियों में लगी हुई है और मैं अपनी मस्तियों में भी नमाज़ पढ़ने लगी हूँ। तो मैंने कुछ कपड़े बाहर पड़े हुए धोए हैं अभी, और अभी बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही थी मुझे, तो मैंने कहा कि अभी ये वाले तो अभी गीले हैं, अभी ये मैंने अभी फैलाए हैं, थोड़ी देर ही हुई है। मेरे छत से भी कपड़े ले लेना। ओह हो ये क्या कार्टून, ये तो सच में ही कार्टून बना रही हो आप। उसे उसका फेस ना गंदा करो, इतनी जोर से ahoy ला, ये क्या तरीका है खुदा, उसके फेस पे निशान पड़ जाएंगे। देखो आप जोर जोर से पेंसिल लगा रही हो, उसके फेस पे निशान पड़ जाएंगे। उसके फेस पे ऐसे पत्ता बनाया है, हाँ देखो ऐसे ऐसे पत्ता बना रही है। ये उसके, चलो अब लिपस्टिक लगाने लग गई है। ये क्या था, ये तो नया ही काम कर रही है आज खुदा। तो खुदा वैसे आपको ये आइडिया आया कैसे है मेकअप करने का, बताओ? हाँ दिया ना, आइडिया दिया कि मेरे इससे मैं करो। हाँ और करने लगे किसी से, पाले वाले कलर से। पारे वाले कलर से। देखें जी उल्टे काम करवा लें इनसे जितने मर्जी, फ्री में ही। अब दिखाओ जरा कार्टून, कार्टून कार्टून लग रही है ना, आगे से हाँ कह रही है। आपको क्या चाहिए, क्यों चीख रही हो आप? आजो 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 ये मेरी छोटी सी पड़ी है, छोटी सी पड़ी झूले ले रही, झूले माटे ढूंढ लो हिबा को, ढूंढ लो। सारा जो है ना खराब करके रख दिया गंदी बच्ची ने। मैंने तो छत से भी कपड़े उतार लो, देखिए कितना अंधेरा हो चुका है। और ये ऊपर ये रात का व्यू है, देखिए हमारी छत पे रात का। सर्दियों में तो सर्दियों की रात तो वैसे ही बहुत, कपड़े जो है ना वो भी ड्राई हो चुके हैं, कुछ ड्राई नहीं हुए अभी, जब भी आगे नीचे फैलाने पड़ने हैं, ये ड्राई नहीं हुए अभी। तो जी देखें ज़रा, बड़ी बहन ने छोटी बहन को तैयार किया है, रेडी किया, मेकअप किया।
कैसा मेकअप किया जरा दिखाओ, फेस दिखाओ जरा, फेस दिखाओ। फेस तो दिखाओ। हेयर स्टाइल भी बना देना था, उसका हेयर स्टाइल भी बिगड़ा हुआ है। मुझे नहीं बनाना आता गाइस। अच्छा जी, हेयर स्टाइल ही बनाना था, मेकअप करना था। इसका तो दिखाओ जी अपना फेस दिखाओ। ओ माय गॉड, ये जो इसने चिक्स पे बनाया था ये हल्का कर दिया। वाह वाह, क्या बात है, लिपस्टिक लगा दी है। और ये फेस पे क्या लगा है? ये चोट चोट लगी है? नहीं तो, चोट तो नहीं लगी। कुछ चल रहा कुछ और आईज मेकअप दिखाओ। आईज पे तो मेकअप लगा ही नहीं रही है। लगा हुआ है, बड़ा हल्का है। लेकिन चिक्स वाला काम बहुत ज़बरदस्त कर दिए हैं। जो था चिक्स पे वो सारा उतार के उसको हल्का सा देके ब्लश ऑन बना दिया। गुड हुदा, गुड। मेकअप करना तो आगे भी। ओए ओए, मेकअप करना आ गया अभी, ब्यूटिशियन आ गई है। मेकअप करना आगे भी हुदा तो। हाँ जी, बच्चों के उल्टे काम देखिए। अब मैंने इतने कपड़े धोए हैं, ये सारे कपड़े मैंने आज धोए हैं, और ये ऊपर गंदे करने के लिए चढ़ भी गई है। चलो नीचे उतरो। टीचू का सिक्का करना क्या है मुझे पहले ये बताओ, हैं? ये लो, चलो उतरो नीचे। ऊपर कैसे चढ़ी थी? हाँ, ऊपर चढ़ी कैसे थी? चलो चेयर से उतरो नीचे। जैसे चढ़ी थी, अब उतरना नहीं आ रहा है। आए हुए बिस्मिल्लाह। चलो जी, चलो। चुप गया आपका मेरे बाजू पे। माशाल्लाह माशाल्लाह, आज कैमरे के अंदर काके ने चल के दिखा दिया। आज कैमरे के अंदर कल भी माशाल्लाह से आज मेरे बेटे ने चल के दिखाया है कैमरे में, ऑन कैमरा। तो जी, आज मैंने सोचा मैंने आपसे कुछ और शेयर नहीं किया, तो एक चीज़ शेयर करती हूँ। ये बच्चों के लिए ना बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये तो हनी है, आपको नज़र आ रहा है, शहद लिखा हुआ है, लेकिन ये जो मेरे पास चीज़ है ना, ये आपसे शेयर करने लगी हूँ। ये ना, इसकी रेमेडी मैंने ना कब से बना के रखी हुई है, तो मैंने उसकी वीडियो भी बनाई है, तो अभी मैं शेयर करूँगी वो भी साथ में इसके। ये है जी हमारे पास सुहागा, इसको कहते हैं सुहागा। ये देखें, ये होता तो नहीं है इस शक्ल में, ये हाँ ठोस शक्ल में होता है, जैसे पत्थर नहीं होता, इस तरह से होता है वाइट कलर का। तो उसको हमने पहले चूल्हे के ऊपर, तवे के ऊपर गर्म करना होता है। तवे के ऊपर गर्म करने के बाद फिर जब वो फूल जाता है ना, तो उसके बाद हमने इसको पीस लेना होता है। पीसने के बाद इसको मैंने छान लिया था, और छान के मैंने ये जो है बना लिया। मैं खिलाऊंगी अपने बेटे को, ये शहद में डाल के पिलाते हैं, तो भी मैं इसको ये शहद के साथ ना खिलाऊंगी। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बच्चों के लिए मौसम सरमा में नज़ला ज़ुकाम से बचने की। अगर बच्चे को नज़ला ज़ुकाम हो जाए तो आपने उसको किस तरह से प्रिटेंड करना है। तो ये है जी मेरे पास, ये आपको किसी भी पंसार से मिल जाएगा। इसको कहते हैं सुहागा, ठीक है। ये आप उसको बोलेंगे हमें सुहागा चाहिए, तो ये है सुहागा। इसको आप इस तरह से तवे के ऊपर डाल के मेल्ट करेंगे, ठीक है। ये जब मेल्ट हो जाएगा तो ये हार्ड शक्ल में, वाइट सी सॉफ्ट सी शक्ल में निकल आएगा। तो जब ये इस फॉर्म में आ जाए तो आपने इसको जो है ना पीस लेना है। इसको इस तरह से पाउडर बनाएं, ये देखिए ये चीज़ पाउडर शेप में आ जाएगी, और इसको बाद में आप बच्चे को खिलाएं हनी के साथ। इसको स्पून में डालें और साथ में शहद, ये देखें जी ये चीज़ बनी है। शहद को मैंने ज़्यादा शहद डाला है क्योंकि ये इतना बद जायका है ना, ओए होए, खा के बंदा खुद जब पता चलता है ना, फिर पता चलता है कितना बद जायका है। मैं ऐसे ही बाबू खिलाऊंगी। मैं खा लो। खा सकती है, खा सकती है, ज़रा खा के ना दिखाऊं। खा के दिखा, खा लिया। चलो जी, मैंने भी खा लिए। चलो उदा को भी खांसी थी। ये बा आपने भी खा लिए।
ये भाई इधर देखो, आपने भी खा लिया। तो जी आज मैं ना आपसे बस इतनी सी वीडियो शेयर कर सकी हूँ क्योंकि मैं थोड़ा मसरूफ़ थी। मैंने आपको जैसे बता दिया कि मैं आज कपड़े धोने में मसरूफ़ थी। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। अल्लाह हाफिज़। खुदा ने नहीं बोलना।